तुम कितने आदमी हो बाबूलाल? मैं तो एक ही आदमी हूँ गब्बर बहन। मेरा मतलब है इस घर में नौकर कितने हैं? अभी बताता हूँ बेबी। 3। और तुम? मैं तो आदमी हूँ बेबी। तो तुम नौकर नहीं हो? वो क्या है कि साहब मेरा इतना ख्याल रखते हैं कि मैं तो भूल ही गया कि मैं नौकर हूँ। ये भी भूल गए कि एयरपोर्ट पर गाड़ी भेजनी थी? एयरपोर्ट पे गाड़ी भेजने की क्या जरूरत थी? वहां तो हवाई जहाज होते हैं ना। सुना